ऊपरी इलाके में बारिश होने के कारण बमहोरी की नारंगी नदी का भी बढ़ा जलस्तर। बमहोरी के दशहरा मैदान के पुल के रेपटे के ऊपर 2 फीट पानी बह रहा है। रेपटे के ऊपर पानी होने के कारण भी लोग अपनी जान जोखिम में डालकर आवागमन कर रहे थे और आवागमन करते समय एक गाय का बछड़ा बहने से बाल बाल बच गया। इसके बाद भी लोगों में आवागमन की होड़ सी लग गई है। नदी का जलस्तर बढ़ता ही जा रहा है, मानो कि कोई अनहोनी की संभावना हो। फिर क्या था, और जहां पर आ बेल मुझे मार वाली कहावत यहाँ पर जग जाहिर हो रही है। हुआ भी ऐसा ही दिखता है, जहां पर एक व्यक्ति पानी में डूबे मारने लगा और यहाँ पर बह गया नदी में। यह तो अच्छा था कि आगे चलकर उसके पैर जमीन में लग गए और बड़ा हादसा होने से बच गया। भलाई इसी बात की है कि जब नदी नाले उफान पर है तो जान जोखिम में डालकर पार करने की कोशिश ना करें। वॉइस ऑफ राइट्स के लिए राजधानी से वीरेंद्र रावत की रिपोर्ट।